ये वीडियो देखकर आप हैरान हो जाएंगे। आप कभी एरोप्लेन में बैठे होंगे तो इमरजेंसी गेट में आप कभी हंसी खेले में उसको इमरजेंसी गेट को ना खोल दे, क्योंकि आप खोलोगे तो लाखों रुपए का चाप्टा पड़ जाएगा आप पे भाई, खतरनाक तरीके से। क्योंकि जो इमरजेंसी गेट होता है उसको बंद करने का ही कॉस्ट होता है कम से कम 10 लाख रुपए, और इसका पूरा कॉस्ट होता है 30 लाख रुपए। तो दोस्तों ऐसी गलती कभी नहीं करना, क्योंकि ये देखिए भाई बहुत ही खतरनाक तरीके से, क्योंकि ये 90 सेकंड में तो पूरा जो इसका जो रहता है ना आग बर्दाश्त करने की क्षमता 90 सेकंड तक की रहती है, और 6 से 25 सेकंड में तो ये खुल जाता है। तो दोस्तों ऐसा आप कभी नहीं करना, दोनों गेटों से 70 लोग निकल सकते हैं एक बार में भाई। सजा कर रहे हैं, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।